बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर फ्रेंड। आज की हमारी वीडियो वो है टाइपिंग मास्टर के हवाले से, जो कि पटवारी की जो सीट्स आई हैं अभी रिसेंटली, जिसकी 12 मार्च लास्ट डेट है, तो उसमें टाइपिंग जो है वो रिक्वायर की गई है। तो इस हवाले से मैं आपको बताऊं कि आपने अपनी टाइपिंग स्पीड कैसे अपग्रेड करनी है। ठीक है, तो ये मैंने कुछ तस्वीर सामने शो की हैं। तो आपने जो टाइपिंग मास्टर यूज़ करना है तो वो आपने टाइपिंग मास्टर प्रो 10 यूज़ करना है। तो जो यहाँ पे है ये देखें टाइपिंग मास्टर, ये तो उसका जो आइकन बना होगा वो इस तरह का बना होगा। ठीक है, टाइपिंग मास्टर, ठीक है, फॉर विंडो। तो इस तरह का जो टाइपिंग मास्टर है वो आपने इस्तेमाल करना है और कोई टाइपिंग मास्टर इस्तेमाल नहीं करना। ठीक है, तो यहाँ पे मैंने टाइपिंग मास्टर इंस्टॉल किया हुआ है। तो आपने टाइपिंग मास्टर जो है वो कीज़ वाला, क्रैक वाला इस्तेमाल करना है, जिसके साथ कीज़ हो और वो जो है वो ओपन हो जाए तमाम जो लाइसेंस जो है। ठीक है, तो यहाँ पे देखें, यहाँ पे मैंने इसको ओपन किया हुआ है। तो इसको मैं इंटर करता हूँ। ये देखिए यहाँ पे ये इंटर हो गया है। ठीक है, तो यहाँ पे आप सबसे पहले आपने करना क्या, आपने डायरेक्ट ही यहाँ पे टाइपिंग जो रिव्यू है, टाइपिंग टेस्ट है, गेम्स है, तो यहाँ पे आपको सब मिल जाएंगे। जब इसको आपने कीज़ लगा के वेरीफाई करेंगे तो ये तमाम के तमाम जो लेसन्स हैं वो ओपन होंगे, वेरीफाई होंगे। ठीक है, तो इस पे आप काम कर सकते हैं। अपनी टाइपिंग स्पीड जो है वो कीज़ हैं वो आप फाइंड कर सकते हैं। ठीक है, तो आपने सबसे पहले जो है वो यहाँ पे देखें, कीज़ जो है वो आपने देखनी है क्या, कहाँ पे जो अपनी उंगलियां हैं हाथ की वो कैसे कैसे रखनी है। ठीक है, यहाँ पे 1.5 1.1 है, यहाँ पे देखे इस तरह आपने बैठना है। तो यहाँ पे आपने अपनी उंगलियां जो है वो वहाँ जो ASTF और JKL और ये जो कॉमा सा बना हुआ उस पर आपने रखनी है। ठीक है, और नेक्स्ट देखें तो यहाँ पे ये वाली जो शहादत की आपकी उंगली है वो आपने यहाँ पे J और U पे इस पे आप इस्तेमाल करेंगे। ठीक है, और नेक्स्ट इसको क्लिक करें। ठीक है, और यहाँ पे तमाम है, यहाँ पे चेक करते जाएं। यहाँ पे जो होगा ना की ड्रिल, यहाँ पे आप आ जाएं और यहाँ पे स्पेस प्रेस करेंगे तो ये देखें यहाँ पे कीज़ जो है वो आ गई हैं। तो यहाँ पे आपने अपनी जो स्टार्टिंग पॉइंट है यहाँ पे आपने करना है। तो सबसे पहले आपने जो है अपनी जो उंगलियां हैं उनकी तरतीब देखनी है कि वो आपकी ठीक होनी चाहिए। ठीक है, और आपने सिर्फ स्क्रीन पे देखना है और एक दफ़ा जो अपनी जो हाथ की उंगलियां हैं वो आपने जैसे पीछे मैंने बता दिया कि वो ऐसे रखनी है, तो आपने वहाँ पे रख लेनी है और स्क्रीन पे देखना है। तो आपने बिल्कुल आराम से इसको जो है वो टाइप करना है, तो आपने गलती नहीं करनी। ठीक है, तो उसके बाद जो ही आप फर्ज करें यहाँ पे लिखा हुआ ना ए, ठीक है, यहाँ पे देखें कि वो जो ब्लॉक का निशान है सर्कल वो दूसरे नंबर पे आ गया है, वो मैंने ये प्रेस कर दिया, फिर वहीं पे है, फिर उसी उंगली को प्रेस कर दिया और फिर ये देखें जैसे जैसे हम टाइप करते जाएंगे वैसे वैसे ही ये जो सर्कल है आपकी उंगलियों पे आता जाएगा। ठीक है, तो ऐसे ही आपने आराम से टाइपिंग करनी है और आपकी उंगलियों को पता होना चाहिए कि आपकी उंगली के नीचे कौन सा लफ्ज़ आ रहा है और आगे कौन सा आएगा। ठीक है, तो बिल्कुल आपने स्पीड में नहीं करना, बिल्कुल आराम से इसको टाइप करना है। ठीक है, और जैसे ही ये आप लेसन टाइप करते जाएंगे तो लेसन नंबर ये 3 ये 2 है। ठीक है, तो यहाँ पे भी ऐसे ही है, तो आपने इसको भी बिल्कुल आराम से टाइप करना है। ठीक है, जैसे जैसे आपको पता होगा कि मेरी उंगलियों के नीचे कौन सा लफ्ज़ आ रहा है तो मैंने उसको प्रेस करना है, तो ऐसे ही आपकी टाइपिंग स्पीड अपग्रेड होगी। ठीक है, और देखिए और चेक करते जाएं, लेसन नंबर जो 3 है वो भी ऐसे ही है। ठीक है, लेसन नंबर 4 है। तो ऐसे ही ये मुख्तलिफ कीज़ जो हैं वो लेसन बाय लेसन आपको देंगे कि आपने टाइप कैसे करना है, अपनी उंगलियों का इस्तेमाल कैसे करना है। तो जब आप एक लेसन पे फुल गिरफ्त आपकी हो जाएगी तो आप नेक्स्ट जो लेसन है उसको ही स्टार्ट करें। तो ये नहीं कि आप लेसन बाय लेसन चलते जाएं और आपकी स्पीड जो है टाइपिंग की अपग्रेड ना हो, तो ये कोई फ़ायदा ना होगा। ठीक है, तो आपने डायरेक्ट ही जो टाइपिंग टेस्ट है, यहाँ पे टाइपिंग टेस्ट है, यहाँ पे ये देखें इन्हीं टेस्टों में से आपको जो एक टेस्ट दिया जाएगा। ठीक है,
तो जब आपको ये मालूम हो जाए कि आपकी जो उंगलियां हैं वो चीज़ों को पहचान रही हैं, लफ्ज़ों को पहचान रही हैं, कि आपकी उंगली स्क्रीन पे देखें और नीचे आपकी उंगली किस बटन पे हो आपको पता चल जाए, तो फिर आपने ये टाइपिंग जो पैराग्राफ हैं वो आपने यूज़ करके आपकी टाइपिंग स्पीड थोड़ी सी ज़्यादा अपग्रेड करनी है, ठीक है। और यहाँ पे आपने अपनी जो पीछे अपनी लेसन जो आपने लिए होंगे तो उनका रिज़ल्ट यहाँ पे शो होगा, ठीक है। तो पहली बात तो यह है कि आपने शॉर्टकट इस्तेमाल नहीं करना, ठीक है, और आराम से जो अपनी टाइपिंग स्पीड वो जो है अपग्रेड करनी है, तेज़ करनी है, ठीक है। क्योंकि अक्सर लोग जो होते हैं वो शॉर्टकट की तलाश में होते हैं कि शॉर्टकट लग जाए और हमारा काम हो जाए, पर ये ऐसे नहीं होगा, ठीक है। तो सबसे पहले अपने बेसिक कीज़ जो हैं, यहाँ पे मैं आपको फिर दिखाता हूँ, बेसिक कीज़ जो हैं वो आपने देखनी है, ठीक है। ये देखें यहाँ पे भी सर्कल का निशान है, जैसे जैसे आप इसको ये देखें करते जाएंगे वैसे वैसे ही ये होता जाएगा, ठीक है। ये देखें, और ऐसे ही अपनी उंगलियों का जो इस्तेमाल करना है, ठीक है। यहाँ पे देखिए आपकी उंगलियों का इस्तेमाल भी वैसे ही हो रहा है, ठीक है। तो आपने ऐसे ही करना है। तो जब आप देखें कि आपको महसूस हो कि मैं टाइपिंग अच्छे तरीके से कर सकता हूँ, तो जो पैराग्राफ हैं वो मेरी समझ में नहीं आ रहे, ठीक है, तो आपने एक और आपको ट्रिक बताता हूँ। तो आपने करना क्या है, तो आपने अपने ब्राउज़र को ओपन करके यहाँ पे आप पहले गूगल सर्च कर लें, ठीक है, और यहाँ लिखने के बाद यहाँ पे आप लिखें एक क्विक बॉर्न फॉक्स टाइपिंग टेस्ट, ठीक है। तो ये वाला एक फिक्रा है जिसमें जो तमाम किस्म की टाइपिंग है वो आ जाती है, ठीक है। तो द क्विक ब्राउन फॉक्स जंप्ड ओवर द लेजी डॉग, ठीक है। तो ये आपने टाइप करते जाना है, इसके साथ आपकी जो टाइपिंग स्पीड ही बहुत ज़्यादा अपग्रेड होती जाएगी, ठीक है। दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो ये अच्छी लगी होगी। अल्लाह हाफिज़।